सो फ्रेंड देखिए यहाँ पे डिजाइन जो खोला गया था। सो फ्रेंड जो है यहाँ पे फ्रेंड डिजाइन का कोर जो फ्रेंड वो टूट चुका था। सो फ्रेंड इसको अभी रिपेयर किया जा रहा है। सो फ्रेंड देखिए इस प्रकार से रिपेयर किया जा रहा है। सो फ्रेंड बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। फ्रेंड जो है इसको रिपेयर कैसे करते हैं फ्रेंड सब कुछ आप लोगों को दिखाते हैं। सो फ्रेंड देखिए यहाँ पे अभी रिपेयरिंग का काम जो है ये प्रोसेस चालू है फ्रेंड। सो फ्रेंड देखिए फाइनली जो है यहाँ पे लगभग जो है फ्रेंड रिपेयर अभी हो चुका है, थोड़ा सा बचा हुआ है। सो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा।